कभी कभार ठंडा लगने के कारण नाक से पानी टपकना चालू होता है, जिसको हम वाटरी नोज बोलते हैं। बहुत ज़्यादा छींके आता है और अगर इस समय ये प्रॉब्लम को ठीक नहीं किया जाए तो बाद में सर्दी जम जाता है और भी ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करता है। कभी कभी एलर्जी के कारण भी ऐसा हो सकता है कि नाक से पानी टपक रहा हो और बहुत ज़्यादा छींके हो। इसको हम एलर्जिक राइनाइटिस भी बोलते हैं। ये एक एलर्जी का बीमारी है। दोनों केसेस में आज मैं आपको एक अनोखे दवा के बारे में बताऊंगा, जो दवा इन दोनों केसेस को ठीक कर देता है। दोस्तों, ये एक होम्योपैथी दवा है, इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। इस दवा का नाम है एलियम सेपा